ओके हाय गुड मॉर्निंग एवरीवन, एम आई ऑडिबल? गुड गुड मॉर्निंग मॉर्निंग सर, सर। हाँ, यू कैन गुड टर्न ऑन मॉर्निंग योर सर, वेब सर यू कैन टर्न ऑन योर वेब कैम एट द सेम टाइम, सो दिस इज रिक्वायर्ड फॉर टाइम बीइंग। ओके अभय इज देयर है ना? एंड अभय, व्हाई यू आर नॉट अटेंडिंग लेक्चर्स रेगुलरली? तन्मय, गुड। सर रोहित, एक दो दिन से ओके, कुछ प्रॉब्लम चल रही थी, मामा के यहाँ पे चले गया था। दैट यू नीड टू सॉर्ट आउट है ना, यू शुड नॉट मिस योर लेक्चर्स। एनीवे, हु एल्स इज देयर? मानव इज देयर, ओके फाइन। मेथुल, ओके नाउ यू कैन टर्न ऑफ। वंस यू टर्न ऑन यू कैन टर्न ऑफ देयर आफ्टर। ओके करण, आहुजा, श्रेयस, श्रेयस, ओके वन बाय वन यू शुड ओके ओपन ओपन ओके। एंड आई थिंक यू आर मिसिंग द सेम पॉइंट अगेन एंड अगेन। आई टोल्ड यू अर्लियर दैट यू हैव टू एंटर योर नेम इन चैट बॉक्स। इफ यू आर नॉट डूइंग दैट, योर अटेंडेंस विल बी मिस्ड। सो आई जस्ट आई डोंट नो आफ्टर सेमेस्टर अगेन यू वाई यू पीपल आर डूइंग द सेम। Anyway, we should move forward to look into the more detail in the lectures that we people were doing. So give me a minute. Control C. Okay, I am sharing my screen now. Okay, so we were looking into something that is a two-dimensional array. I need to share the my complete screen so that it would be very easier. And this, right? So two-dimensional array. What we are aware of is. Let me recall few part. Okay, so this is the book through which we are following the concept. So if we move towards the two-dimensional array, so this was something which is one-dimensional, and we know how to scan and print to one-dimensional array. So coming forward with two-dimensional array, see how could we declare that we have already seen. This is the way in which we can declare in two-dimensional array, right? So this is here we have two statements, two for loop is there, and the for loop is doing something. Can you guess what exactly they are doing? Who can guess what exactly these two for loops are doing? Anyone? सर चल भी तो सर वैल्यू शेयर है है ना। सो फर्स्ट वन, फर्स्ट फॉर लूप इज स्कैनिंग द एरे, एंड सेकंड फॉर लूप इज जस्ट प्रिंटिंग द एरे। सो हाउ इट इज हाउ दे आर गोइंग टू एग्जीक्यूट द सेम, लेट मी शो यू। सो कम बैक हियर, टेक अ फुल स्क्रीन एंड ट्राई टू सी See whatever I wish to tell you. Okay. So if this is a my two-dimensional array, here it is my two-dimensional array, and it has three rows, suppose, and three columns. Right? So this is 0th row, this is first row, this is second row. This is something which we call row, and the array, complete array, is known as array A. And this is 0th column, first column, and second column. And this is something we call columns, and these are some value 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 9, 8. Right now, if the name of array is A and we call A of 0, A of 0 meaning this one,
5, 2, 8. Na? Whenever we say A of 0, it means the first row, right? And if we say A of 0, 0, then this is obvious. 0th row and 0th column, and that is a value. This is an scalar. This is a value, but this is an array. Na? This is an array. And this is a constant. Right? Getting the differences? I hope. So, yes, so what would be the value of A? Haha, 2-1. Bolo. Bolo, Rohit. Sir, column mein bhi to 0 hai. To column bhi aa sakta hai na, sir? Nahi, ye convention hai. Right? Kyunki humne ise row-wise save kiya hua hai. Isliye convention hai. Theek hai? अभी के लिए इसको फॉलो करते हैं हम लोग, बाद में इसको कस्टमाइज करेंगे, राइट? सो द मोमेंट वी हैव ए ऑफ 0, वी से दैट दिस इज ए ऑफ 0, दिस इज फर्स्ट रो इज ए ऑफ 1, दिस इज ए ऑफ 2, द कंप्लीट वेक्टर. अगर मैथमेटिक्स में यू आर क्लियर, देन यू कैन अज्यूम इट लाइक अ 3 वेक्टर और 3 वन डायमेंशनल एरे, 1 2 एंड 8. Okay, 7, 6 and 3, and 1, 4 and 9. So this is nothing but A of 0, this is A of 1, and this is A of 2. So at any point, if an two-dimensional array, it is declared in this way, and it has a name A, that implies that individual rows are nothing but A0, A1, A2. Getting my point? This point is clear, I think. Yeah? And what are these elements? These elements, these individual elements, can be accessed by means of these row number and column number. So the moment I am saying 2 of 2, that means what is? What is the value here? 9. 9. Perfect. So 9 is the value. Now the point is, how could we scan values? Yeah? So best thing to scan is to follow this convention. So what, how we people were scanning in one dimension? I just want to show you the similarity so that you should not remember so many things that, okay, things are happening in one dimensional array this way, two dimensional array this way, you know. See, so in one dimensional array, we have an array A, and it has 1, 5, 9. 0, 1, 2. So when we are scanning, so sorry, I need to remove this. So array is empty. So the moment array is empty, meaning we have an A of 3, right? In same fashion, if I declare an array, a two-dimensional array having 3 rows and 1, 2, 3, 4 columns. So this is A. So how could we declare int A of 3 rows? So 3, 4 columns, so 4. This point is clear to all? Just tell me yes or no in chat box. Yes, sir. Hmm. Yes, in chat box, you can write in chat box. Yes, yeah, good. Good to hear you, people. Great. Right. Perfect. So So there is no any, what I want to show you by this comparison is there is no other way. We can correlate easily. We can say ki yahan pe kya hai, 3 element hai. Toh, theek hai, 3 likh diya. Yahan pe kya hai, 4 element hai, lekin kitne row mein? 3 row mein. Toh, 3, har row mein 4 element hai. Toh, 3 row mein 3:4. Ka ratio hoga. Toh, yahi humare paas aise isko declare karte hain. पहले रो को लिखते हैं, फिर कॉलम को लिखते हैं. यही स्कीम है इसके लिखने का, राइट? अभी हम आते हैं इसको स्कैन कैसे करेंगे. तो डिक्लेरेशन हो गया, स्कैनिंग, सॉरी, एक और पार्ट देखते हैं कि अगर हमें इसको स्टैटिक इनिशियलाइजेशन करना होता, स्टैटिक इनिशियलाइजेशन दोनों को ही करना होता, तो हम कैसे करते. सो सी, इफ वी हैव टू स्टैटिस, सो जब भी हमने डिक्लेयर किया, उसी मोमेंट पे मैं क्या लिखता हूं, 5, 9, 6. तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे 5, 9, 6 आ जाएगा, राइट? ये स्टैटिक इनिशियलाइजेशन है. अब इसको स्टैटिक इनिशियलाइजेशन क्या कैसे करेंगे, द मोमेंट हम
वी आर इनिशियलाइज सॉरी डिक्लेयरिंग एट द सेम मोमेंट व्हाट कैन वी डू इज वी कैन से दैट सी आई हैव थ्री कॉल थ्री रोज सो फर्स्ट रो सेकेंड रो एंड थर्ड रो राइट एंड दिस इज द बॉक्स फॉर द एरे ये वाला बॉक्स है जैसे ये कर्ली ब्रेसेस था वो कर्ली ब्रेसेस हमारे पास ये है ना इसके अंदर सिंस वी हैव थ्री वन डायमेंशनल एरे ये पूरा का पूरा वन डायमेंशनल एरे यहाँ क्या है एक एलिमेंट बन जा रहा है सो नाउ ईच वन डायमेंशनल एरे यानी ईच रो में कितने एलिमेंट है चार चार एलिमेंट है सो वी कुड से 5 6 1 3 है ना 7 8 1 4 एंड 9 6 3 5 सो दिस इज दीज आर द एलिमेंट सो इफ दिस इज द वे वी कुड से 5 6 1 3 7 8 1 4 9 6 3 and 5 राइट ओके सो वी नो हाउ टू स्कैन दिस पार्ट सो वी आर रनिंग फॉर we are starting from index 0 because we are here and we will go till I is less or equal to I equal to I plus 1 and then we were saying scanf हमें क्या करना है एक इंडिविजुअल एलिमेंट को ये जो इंडिविजुअल एलिमेंट है ध्यान दीजिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये एक इंडिविजुअल एलिमेंट को हम कैसे डिनोट करते हैं दैट वी नीड टू फिगर आउट राइट So we denote this individual element by a of 0 and here we denote this individual element by a of 0 0 if this is 0 this is 1 this is 2 this is 0 this is 1 this is 2 this is 3 or some other point we can denote this element by a of 1 3 am I right are you there with me ठीक है गुड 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 टू सी यू नफसी अभी क्या होगा यहाँ पे इसको कन्वेंशन में जब हम लोग लूप में लिखते हैं तो वी कैन राइट इट ए ऑफ आई ठीक है और इसको जब हम लोग लिखते हैं तो अभी यहाँ पे दो चीजें चेंज हो रही हैं है ना सो वी कैन राइट ए ऑफ आई जे है ना दैट वी कैन राइट ठीक यहाँ हमारे पास एक एलिमेंट था एक ही इंडेक्स चेंज हो रहा है सो वी कुड से स्कैन दिस है ना और एम्परसेंट हमें हर एलिमेंट को स्कैन करना है सो सिंस ए से एलिमेंट को डिनोट करते हैं तो ये मेरा कन्वेंशनल फॉर्म हो गया परफेक्ट इसको कैसे लिखेंगे एक यहाँ पे क्या है हर आई के लिए चार जे है एक आई जब जीरो है तो जे कितनी बार चेंज हो रहा है चार बार चेंज हो रहा है आई जब वन है तब भी जे क्या कितनी बार चेंज हो रहा है चार बार चेंज हो रहा है जीरो वन टू थ्री फोर जब आई जब हमारा आई की वैल्यू टू है तब भी जे कितना चेंज हो रहा है फोर टाइम्स मीनिंग मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ सो दैट इट वुड बी इजियर अभी हमें क्या करना है दो फॉर लूप चलाना होगा तो आई की वैल्यू कहां से कहां तक जा रही है जीरो से लेके लेस और इक्वल टू आई इक्वल टू आई प्लस वन और हर बार जब आई की वैल्यू जीरो थी तब जे की वैल्यू चेंज हो रही है मीनिंग दैट फॉर लूप इज इनसाइड दिस सो जे इक्वल टू जीरो जे इज लेस और इक्वल कितना होगा हु विल हेल्प यू टू राइट दिस थ्री परफेक्ट So three, j equal to j plus one, हो गया अब एक एलिमेंट को हम कैसे लिखते हैं यहाँ पे एक एलिमेंट को हम लिखते हैं एक ही एलिमेंट स्कैन कर रहे हैं ना तो एक ही परसेंटेज डी और a of i comma sorry i of j so this I need to write out ampersand right so ये वाला बंद हो गया ये वाला बंद हो गया अब बताओ इसमें दिक्कत कहाँ है क्योंकि हर एक एलिमेंट के लिए यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हमें दो इंडेक्स पता होने पड़ेंगे तो हमें जीरो जीरो
जब आई की वैल्यू जीरो होगी और जे की वैल्यू जीरो होगी तो क्या स्कैन करेगा, जीरो जीरो की वैल्यू। जब आई द अभी पहले तो जब आई की वैल्यू जीरो होगी तो जे की कितनी वैल्यू होंगी, जीरो वन टू थ्री। फिर जब आई की वैल्यू वन होगी तो फिर से वन जीरो वन टू थ्री। फिर जब आई की वैल्यू टू होगी तो फिर से जीरो वन टू थ्री। यानी जब आई की वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे आएगा जीरो, यहाँ आएगा वन, यहाँ आएगा टू, यहाँ आएगा थ्री। यानी जीरो जीरो, जीरो वन, जीरो टू, जीरो थ्री, ये सारे एलिमेंट स्कैन हो जाएंगे। नाउ आस्क मी इफ यू हैव एनी क्वेरी। पूछो, क्लियर है तो लिखो क्लियर, डाउट है तो पूछिए, राइट। मेरी आवाज आ रही है तुम लोगों को? यस सर, हाँ यस सर, क्लियर है। अरे लिखो क्लियर, ठीक है। यस सर, हाँ लिखो क्लियर। लिखो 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 लिखो, क्लियर लिखो, देन राइट सर, क्लियर। ओके ना, ऐसा में मुझे लगेगा ना कि हाँ ठीक है, तुम लोगों को चीजें समझ में आ रही हैं। क्लियर। अश्विन भारती, तन्मय भारती, यो अपना माइक अनम्यूट करो। कृतिका अरिहंत, यस सर, हाँ बोलो भारती, समझ में आया? यस सर, मुझे थोड़ा आ रहा है समझ में। नहीं यही तो गड़बड़ है, फिर तुमने मिस्टेक कर दी वही वाली। थोड़ा क्या आ रहा है, पूरा समझना है इधर, क्या नहीं यस सर, समझ? वो थोड़ा लेट नहीं ज्वाइन हाँ, किया ना मैंने, इसलिए। तो दैट यू शुड नॉट, लेट ज्वाइन करने से कोई फर्क नहीं था, क्योंकि मैं स्टार्टिंग में पहले जो पढ़ा है वो डिस्कस कर रहा था। कौन सा पार्ट तुम्हें समझ में नहीं आया? सर मुझे ये वाला तो समझ में आ गया, थोड़ा आपने पहले समझाया था ना, तो मैंने थोड़ा लेट ज्वाइन किया था तो पहले का नहीं समझ। पहले वाली चीजें तो बेटा पिछले क्लास जो हमारा प्रोग्रामिंग सी था ना, वही मैंने करा दिया था। अच्छा बताओ, तुमने यस सर, मैंने जो वीडियोस भेजे थे वो देखा था? कौन यस सर, देख रही हूँ। सा कौन सा देख लिया बताओ? बेटा वाइवा लूंगा मैं अभी, आज डेट शेड्यूल कर दूंगा। अब तो सैटरडे नहीं, वर्किंग डेज में ही वाइवा होगा, ओके हर सर, वीक वाइवा लूंगा मैं। और जो टॉपिक मैं वहां भेज रहा हूँ ना, उसी ओके। टॉपिक्स पर मैं पूछूंगा। बी रेडी बी प्रिपेयर, उसको प्रिपेयर करो। देखो तुम्हारे पास अब ओके बस सर, एक वही तरीका बच गया है, जितने बच्चों को क्लियर नहीं है कॉन्सेप्ट्स। अब मैं परफेक्ट वीडियोस निकाल के भेजता हूँ कि ये वीडियोस देख लो। अब मैं उसी वीडियोस में से तुम्हें क्वेश्चंस दूंगा, पूछूंगा। मैं रिटन एग्जाम कोई नहीं लेने जा रहा अभी, राइट नाउ ऑल एग्जाम्स विल बी फॉलोड बाय ओके टू, सर, ठीक है राइट। सो उस वीडियोस को देखिए, उसमें क्या नहीं समझ में आ रहा है यस उसको वो सर, करो। और कोई है इधर जिसको दिक्कत है पूछो, या तो तुम पूछो बेटा, नहीं तो मैं पूछूंगा, आइदर वे विल वर्क। चलो वीडियो में एक प्रॉब्लम थी। हाँ हाँ बोलो, जोर से बोलो, आवाज नहीं आ मेरे रही को तुम्हारी। बिट वाइज अपडेट करके कुछ था, थोड़ा जोर से बोलो हुसैन। बिट वाइज अपडेट करके कुछ था। बिट वाइज ऑपरेटर। हेलो हाँ, उसमें मतलब वो लॉन्ग एंड करके कुछ था उसमें। अगर आपका हाँ, प्रोसेसर ही 16 बिट का है तो लॉन्ग एंड 32 बिट का मतलब हो जाएगा क्या उसमें? 8 मतलब 8 बिट आएंगे कि नहीं आएंगे उसमें? आएंगे इसलिए तो है, 16 बिट के लिए तो है वो। जब 2 बाइट का आपका इंटीजर है तो 4 बाइट का लॉन्ग इंट होगा, डबल साइज। और अगर आपका 4 बाइट का इंटीजर है तो 8 बाइट का लॉन्ग इंट होगा। और अगर लॉन्ग लॉन्ग लगा देंगे तो 16 हाँ तो बिट वो वाले उसे तो सब, हाँ वो तो देखो कॉन्फ़िगरेशन पे डिपेंड वर्क करता करेगा? है। लॉन्ग लॉन्ग वैलिड है? लॉन्ग लॉन्ग तुमने यूज करके देखा? चेक करके देखो ना, साइज ऑफ यूज नहीं ऑपरेटर है ना किया, तुम्हारे कल पास? वीडियो में देखा था। हाँ, उसको साइज हाँ ऑफ हाँ ऑपरेटर लगा के देखो कि तुम्हारे पीसी में क्या दे रहा है आंसर, ठीक है? जो ओके भी सर, एक लॉन्ग एक इंट इंट एक डिक्लेयर करो, एक लॉन्ग इंट डिक्लेयर करो और एक लॉन्ग लॉन्ग डिक्लेयर करो, और तीनों वेरिएबल का साइज चेक करो साइज ऑफ ऑपरेटर से, है ना? एक ऑपरेटर होता है दैट इज नोन एज साइज ऑफ ऑपरेटर। सो यू कैन जस्ट डिक्लेयर एन ए, यू कैन डिक्लेयर
बी एंड यू कैन डिक्लेयर. एंड नाउ चेक प्रिंट दिस साइज, साइज ऑफ ए साइज ऑफ बी, सबको प्रिंट करके देखो. ठीक है, सबको प्रिंट करके देखो क्या आ रहा है. ओके सर. और कोई सर, सर हाँ बोलो. स्कैनर का यूज कैसे होता है सर? क्या किसका यूज? स्कैनर. हाँ सर, वो हैकर रैंक में सर यूज करा था वहाँ सर स्कैनर, दो तीन जगह, तो स्कैनर सर वो समझ नहीं आया था. यस सर. कौन सा स्कैनर? जावा यूज कर रहे हो या सी यूज कर रहे हो? सर जो आपने दिया था सी वाला सर, उसी में उसके सॉल्यूशन देखे थे सर, नहीं समझ में आया था तो उसमें स्कैनर यूज करा था सर. कौन सा स्कैनर? नहीं समझ में बेटा, स्कैन यूज होगा. कोड था या टेक्स्ट में लिखा था? सर टेक्स्ट में था. क्या लिखा था पढ़ के बताओ. हाँ हाँ सर, मैं आपको स्क्रीनशॉट भेजता हूँ भेजो. ठीक है, क्लास के और बाद. कुछ? हाँ ये ना आप यस क्लास के बाद वेब भेज. सुनो सुनो बेटा सुनो. तन में जब भी सू होती है ना, तो तुम जो हमारा डिस्कशन ग्रुप है ना डेटा स्ट्रक्चर का, भी उस ग्रुप पे रखो उस स्क्रीनशॉट को और पूछो यस सर. ओपन ओपन पे ये वाला प्रॉब्लम किसको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है. राइट ओके सर. हाँ. यस. और कोई गुड? अगर आप लोग पूछ रहे हो दैट आई फील गुड दैट यू आर अडॉप्टिंग दिस मेथडोलॉजी. हाँ हाँ आई सर. होप. हाँ बोलो. सर हैकर रैंक में ना एक स्कैनर्स में वो होता है स्पेस देने के लिए बीच में कुछ, वो मतलब ब्रैकेट के अंदर एक तो एक्सप्लेन का साइन लगता है और स्लैश लगता है, तो वो चीज़ समझ में नहीं आई थी उस टाइम. इस चीज का फिर से नहीं समझा मैं, तुम क्या बोल रहे हो? वो अपन हैकर रैंक सेंटेंस में पूरा होता है. लिखते ना स्ट्रिंग में, तो सर उसमें स्पेस भी स्कैन करते ना सर, वो चीज़ हाँ समझ में. अच्छा, ठीक है ठीक है. अब बता दो इसे, ठीक है ना, इजियर. ओके, और कोई है? अर्जुन प्रहप्स. ओके, अश्विन, अश्विन शर्मा. यस सर. क्या है तुम्हारा स्टेटस? क्लियर है? नहीं क्लियर हाँ सर है? क्लियर. मतलब आज मैं तो क्लास ज्वाइन की थी तो हाँ समझ में आ क्लियर. ये टू डायमेंशनल एरे समझ में आया? हाँ सर आया. दो दो फॉर लूप मैंने क्यों यूज किया बताओ. तो एक पहले मतलब रो के लिए, कॉलम के लिए. ठीक है ना. और जो मैंने वीडियोस देखे भेजे थे उसको देखा या वो पार्ट क्लियर है तुम्हारा? नहीं मैं देख रहा हूँ मतलब वाइवा होगा अभी बेटा वो उसी सर. में, हाँ है ना? हाँ हाँ, मिस सर. क्लास मत मिस करो, तुम लोग क्लास बहुत छोड़ दो, क्लास मत मिस करो. हाँ अब है, आपको ही बोल रहा हूँ क्लास मत छोड़िए. जो रेगुलर बच्चे हैं उनमें अरिहंत है, अर्जुन है, चिराग ओके सर. है, हुसैन, प्रतीका, कृष्णा, मानव, मितुल, प्रखर, रोहित, समा, ये सब बस रेगुलर बच्चे हैं. और बाकी आप लोग इरेगुलर रहते हो. श्रेयस इज रेगुलर, स्वेटकेट इज देयर, तन्मय, वेदांत, ये सब आते हैं. बाकी आप लोग कैजुअली आते हो, इसको ऐसे मत करो. सर 2 दिन ली हुई थी क्लास, एक सैटरडे को और एक फ्राइडे को, फ्राइडे और सैटरडे ली हुई थी बस. हाँ तो मुझे इन्फॉर्म कर दिया करो, ठीक है, ग्रुप में डाल दिया ओके करो सर. कि आई मे हाँ नॉट बी सर, मेरी एबल टू. तबीयत ठीक नहीं थी सर, मैंने अपने सर को बताया था प्रॉब्लम. हाँ कोई नहीं, दैट यू शुड टेल. और बेटा देखो एक और बात सुन ना, ये तबीयत तो आज खराब होगी और कल ठीक हो जाएगा, लेकिन करियर अभी खराब होगा तो जिंदगी भर ठीक नहीं होगा ना. तो थोड़ा सा तबीयत खराब भी रहे ना, तब भी यू कैन वॉच एटलीस्ट, यस सर, वो मेरा टेस्ट भी ना. हुआ था सर कोविड वाला. ठीक है, वो सारी चीजें अपनी जगह पे है. आप मेरी बात को समझो, मैं तुम्हारे पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ, तो ये सब चीजें होती रहेंगी. मेरा कुछ नहीं जाएगा बेटा, तुम नहीं पढ़ोगे पढ़ोगे क्या फर्क पड़ेगा, मेरा कुछ नहीं जाएगा. व्हाई आई विश टू टेल यू इज, मुझे भी अच्छा लगता है जब मेरे स्टूडेंट कहीं अच्छी जगह पे होते हैं, दे पिंग मी कि सर आई एम वर्किंग हियर नाउ एंड ऑल, दैट फील गुड. तो यू शुड वर्क, है ना. अभी बस 2 साल मैंने आपको बोला ना, बस ये सेमेस्टर और जो फोर्थ सेमेस्टर आएगा, सेकेंड एंड फोर्थ, ये 2 सेमेस्टर पे थोड़ा ध्यान दो. थर्ड इज नॉट दैट मच इम्पोर्टेंट, बट
सेकंड एंड फोर्थ इज वैल्यूएबल, थोड़ा सा तुम लोग कॉन्शियस हो जाओ। एनीवे और कोई क्वेरी? कृतिका तुम्हारा ठीक चल रहा है? होपफुली यू पीपल आर डूइंग वेल। ओके सो लेट मी कम बैक एंड सी। तो ये वाला पार्ट हमने देखा कि स्कैन कैसे करते हैं, और प्रिंट करने का भी मेथड वी ऑल नो वेरी वेल कि ऐसे ही होता है, बस यहाँ पे हमें प्रिंट कमांड लगाना है एंड देन दैट वी कैन प्रिंट इजीली। ठीक है, यहाँ पे ये कैसे स्कैन कर रहा है, दैट यू शुड क्रैक आउट कि हर यहाँ पे जितने भी हमारे पास क्या है, सिंस हमारे पास दो ही कॉलम है, तो दो ही कॉलम होने के कारण एक ही लूप से काम चल जाएगा। क्या कर रहा है, पहला कॉलम का एलिमेंट एक्सेस कर रहा है और दूसरा कॉलम का एलिमेंट एक्सेस कर रहा है। ये बात अगर किसी को नहीं समझ में आ रही है, देन यू कैन आस्क मी राइट नाउ, राइट वे, लेट मी टेल यू इट। सी, देखो यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, ये देखो ये जो एरे है मेरा STUD, इसमें क्या है, चार रोज है और दो ही कॉलम है, मीनिंग फर्स्ट रो, सेकेंड रो, थर्ड रो एंड दिस फोर्थ रो, चार रोज है। सो दिस इज 0, 1, 2 एंड 3 और दो कॉलम है, मतलब ऐसा कुछ है, दिस इज 0th कॉलम, दिस इज फर्स्ट कॉलम। तो हमें हर एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए क्या क्या करना होगा, वी शुड से STUD, अगर ये पहला एलिमेंट मुझे एक्सेस करना है इज 0, 0, और इसको अगर मुझे एक्सेस करना है तो वी कुड से STUD 0, 1, इसे एक्सेस करना है तो वी कुड से STUD 1, 0, और इसे एक्सेस करना है तो वी शुड से STUD 1, 1, फर्दर ये मैं एक्सेस करना चाहता हूँ तो STUD 2, 0 एंड देन STUD 2, 1। इसके लिए, अब इसके लिए और इसके लिए क्या होगा, STUD 3, 0 एंड STUD 3, 1। सो क्या देख क्या रहे हैं हम लोग ना, यहाँ पे तुम गौर करोगे अगर तो यू विल फील दैट ओनली ये वाला पार्ट जो ये चेंज हो रहा है। सी, ये वाला पार्ट ऑलवेज इज सेम, यहाँ पे भी ये पार्ट बस चेंज हो रहा है एंड दिस पार्ट इज एग्जैक्टली सेम, राइट, ये और ये पार्ट कभी चेंज नहीं हो रहा है क्योंकि दो ही एलिमेंट्स हैं। तो इसलिए इसने क्या किया कि आई ऑफ जीरो पहले एलिमेंट को स्कैन कर रहा है हर रो का, और हर रो का दूसरे एलिमेंट को स्कैन कर रहा है। सो दिस वे दे आर स्कैनिंग। अगर इसके पास यहीं पे अगर दो और रोज होते तो इसके पास क्या ऑप्शंस थे, अभी इसके पास यह ऑप्शंस था कि यहाँ पे इस स्टेटमेंट को और बड़ा करता, दो और परसेंटेज डी लिखता और यहाँ लिखता एम्परसेंट STUD आई ऑफ 2 एंड STUD आई ऑफ 3। या तो ये कर सकता है या नहीं तो इसे दो फॉर लूप चलाना चाहिए और जैसा हमने स्कैन किया वैसे स्कैन कर सकता है, राइट। सो दिस इज द वे इट कैन डू। क्वेरी, एनी क्वेरी? So print is exactly same that we need not look into. So this is the main concept that we have already seen. So initializing two dimensional array, we have already seen this way we can initialize and see the beauty of this programming kind is, see, we can even remove this part also. We do not need these brackets. We can directly write elements without any identification. So how could your computer understand that how many elements it has? कैसे समझता होगा, ध्यान से दो, इसे पता है कि हर रो में कितने हैं, दो ही एलिमेंट है, ईच रो में दो ही एलिमेंट है, तो ये क्या करता है, इसको जीरो एलिमेंट, इसको जीरो रो, एक bifurcation, let me show you. इसको पता है ये क्या है, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, है ना, और ये पता है ये क्या है, 0th row है, first row है, second row है,
एंड थर्ड रो है. सो द मोमेंट हमें मुझे किसी ने बता दिया कि ये है एरे का स्पेसिफिकेशन एंड दीज आर द एलिमेंट ऑफ एरे, ये स्पेसिफिकेशन पता है और ये दीज आर द एलिमेंट ऑफ एरे, वी कैन इजिली कन्वर्ट इट इन टू दिस फॉर्मेट. ये फॉर्मेट में कन्वर्ट करना बहुत आसान है, इसलिए एक्सप्लिसिटली हमेशा जरूरी नहीं है कि इस फॉर्मेट में हम लिखें. ठीक है, ये बात समझ में आ गई? गेटिंग माई पॉइंट? अरे यू सेड सेम ही ना. यस सर. नो ओके फाइन. यस सर. नहीं, सब सबको समझ में आ गई तो ठीक है, गुड. अभी इसमें अभी देखो मैं फिर क्या बता रहा हूँ. सो नाउ दिस वाज द पार्ट दैट आई वाज टेलिंग यू टू. दिस नोटेशन इज नॉट इम्पोर्टेंट. अभी हमें ये भी पता है कि ये स्टोर कैसे होता है, ये भी हम लोग देख चुके हैं दैट इट स्टोर्स इन ए. अगर इसको हम फ्लैट वे में लिख सकते हैं तो हम इसे फ्लैट वे में स्टोर भी कर सकते हैं. ऐसा करके ये स्टोर होगा और इसका अपना एड्रेस होगा 10101014 1018 लाइकवाइज. ठीक है, एंड दिस इज इट हैज नेम STUD स्टूडेंट अरे है ये. नाउ सी सम माइनर डिटेल्स एंड दोज माइनर डिटेल्स आर लाइक दिस. अभी इसमें क्या है ना कि हमारे पास हम रो, यहाँ पे ध्यान दो, दो इनिशियलाइजेशन दिया गया है. एक इनिशियलाइजेशन है जिसमें रो और कॉलम दोनों दिए गए हैं. माइक टर्न ऑफ कर लो अगर किसी का ऑन है तो. रतिका बेटा बंद कर ले, है ना? राइट. सो ये स्पेसिफिकेशन में रोज एंड कॉलम दोनों ही दिए गए हैं, चलेगा? हमें रोज कॉलम दोनों ही पता है तो क्या पता है कि इसमें ये जो पूरा एलिमेंट है इसमें दो रो होंगे और हर रो में तीन एलिमेंट होंगे. तो मैं क्या करूंगा, तीन तीन एलिमेंट का पेयर बनाऊंगा. पेयर बनाने से क्या होगा, मतलब ट्रिपलेट बनाऊंगा, इससे ये मुझे दो रो मिल जाएगा. राइट. अभी यहाँ पे क्या है कि रोज नंबर नहीं दिया है, फिर भी मुझे पता है कि पता क्या है कि कॉलम पता है, यानी हर रो में तीन तीन एलिमेंट होंगे, दैट वी नो. सो वी कैन प्रिपेयर ट्रिपलेट्स. ऐसा करने से लास्ट में मुझे पता चल जाएगा, अच्छा ऐसे दो ट्रिपलेट बने, यानी इसमें दो रो होंगे. तो यहां से ये बात निकल के आती है कि अगर सपोज एक और स्पेसिफिकेशन ऐसा दिया होता int arr, इसमें 2 लिखा होता और ये नहीं देता, है ना? एंड दैट इज सेइंग 12 34 23 45 56 45. ठीक है, ये वाला पार्ट है. तो अभी क्या है, दो रो है तो क्या कर सकता है कि ये थोड़ा सा वेग कॉन्सेप्ट है. मुझे पता नहीं कि एक रो में कितने एलिमेंट हो सकता है. पहले रो में 4 एलिमेंट हो, दूसरे रो में 2 एलिमेंट हो. पहले रो में 5 एलिमेंट हो, दूसरे रो में 1 एलिमेंट हो. पहले रो में 3 हो, दूसरे में 3 हो. सो देयर कुड बी मेनी पॉसिबिलिटी. लेकिन जब हमें कॉलम पता होता है तब एक ही पॉसिबिलिटी है कि हर कॉलम में 3 एलिमेंट होंगे, तो तीन तीन का पेयर ट्रिपलेट हम बनाते चलेंगे. राइट. सो दीज ये दोनों ही जो सिंटैक्स है वो सही है और ये गलत है. राइट. मतलब कभी भी हम अगर एरे को स्टैटिकली अगर इनिशियलाइज करते हैं तो हमें कॉलम का साइज देना ही होगा, रो का साइज, इफ यू आर मिसिंग नॉट एन इशू. गेटिंग माय पॉइंट? यस सर. यस सर. गुड. और ये नहीं दिया होगा तब तो नेवर वर्क. ये दो केसेस बता दिए, वर्किंग केस, ये दोनों ही केसेस हैं जो दैट वुड नेवर वर्क. क्या लिखा ने इसने, दैट वुड नेवर वर्क. मेमोरी मैप हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, टू डायमेंशनल एरे का मेमोरी मैप कैसा होता है ना. सो इन नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड्स वी विल डिस्कस सम प्रोग्राम. इन नेक्स्ट कपल ऑफ लेक्चर्स वी विल सी सम प्रोग्राम, देन वी विल हेड टुवर्ड्स द पॉइंटर ऑफ टू डायमेंशनल एरे. Right, so hopefully you people are doing well, and the moment I assign something, take it seriously, attend classes regularly. That's it. Any query? कोई query है तो बताओ. नहीं, अपना नाम सबने चैट बॉक्स में एंटर कर लिया. हाँ सर. हाँ बोलो. अपन आई प्लस प्लस यूज करते हैं ना, जहाँ पे कर सकते हैं. हाँ
अभी ये सेशन बंद हो जाएगा मित्तुल, वी कैन डिस्कस द सेम लेटर पॉइंट ऑफ व्यू.